हाँ जी बाबा जी, सत श्री अकाल। किवें हो सारे? ठीक ठाक हो? सवेर दे वज गए अपना 8 ते थोड़ा लेट ही उठी दा ठंड करके। बाकी तो अजो देखते हैं अपने कुकड़ियां ने है ना कि अज अंडे दिते या नहीं दिते। बाकी खुराक तो आप पाई सी चंगी तो बाकी चैक करते हैं। तो बाकी मेरा भरा ना चैनल जरूर सबसक्राइब करियो, लाइक करियो, शेयर करियो। तो अजो तुहानूं दिखाउंदे हैं। आ जा मेरा भरा, तुहानूं खोल के चैक करवा दिंदे जी। खोल दे बाबे। ले नहीं यार, लो चक। आए नहीं मेरे बच्चे। हाँ कली बज गई। लो बाबा जी, करो कृपा। मेरा बच्चे की छोटे होंगे बेचारी की लत्त इदा हो गई अपने अज अंडे 10 मुर्गियां ने देते आ। ते क्या बात है। आजा बच्चे तू भी आजा बाहर। कल्ले रहना अंदर? सोना सी नहीं सी होना? ठंड लगती सी बाहर? आ जाओ। वैसे तो आप छड्डने नहीं सी ते आप वीडियो करके छड्डते। वैसे तो आप छड्डते 11 बजे, नहीं तड़के नहीं आप करते। तो बाकी मैं कहना पूरी गलबात। ओए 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 उपर की हो। चलो चलो मेरा बच्चा हूँ सारे नूं कह दो। चल तू बोल के दस कि चैनल सबसक्राइब कर लो। बोल के चैनल सबसक्राइब कर लो। हाँ करनगे ना? ठीक है।